السلام علیکم ویورز، الیاس صاحب سافٹ ویئر کمپنی کی جانب سے میں ہوں محمد الیاس. ٹائم ٹیبل جنریٹر کے جو ویڈیو میں اس ویڈیو میں ہم بنائیں گے ڈیٹا بیس. ٹھیک ہے، سو لیٹس موو اپن دا اس کے ایمل سرور مینجمنٹ اسٹوڈیو. اچھا، اب یہ آپ کو کیسے اوپن کرنا ہے؟ ٹھیک ہے، سو یہاں پہ آپ کو یہاں لکھنا ہے، یہاں پہ آ جاؤ، یہاں سے آپ کو مائیکروسافٹ اس کے ایمل سرور پہ جانا ہے. یہاں سے آپ کو جو بھی انسٹال کرنا ہے انسٹال کرو، چاہے وہ 17 ہو چاہے وہ 19 ہو، جو بھی ہو اسے انسٹال کرو یا 14 ہو، ٹھیک ہے. لیکن آپ کو ایکسپریس ورژن یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اٹس فری. ٹھیک ہے، سو ناؤ کلک آن اس کے ایمل سرور مینجمنٹ اسٹوڈیو، رائٹ کلک اینڈ اٹس پن ٹو ٹاسک بار. ٹھیک ہے، اینڈ دین پریس آن دس. اچھا، جب یہ اوپن ہو جاتے ہیں تو آپ کو یہاں پہ کنیکٹ ٹو سرور ہے. ٹھیک ہے، سو یہاں سے آپ کو ڈیٹا بیس انجن سلیکٹ کرنا ہے، پھر یہاں سے آ کے آپ کو یہاں سے اس کو کنیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، اگر یہاں سے آپ اس کو ہٹا دیں، یہاں سے بس صرف ڈاٹ لکھ دو، کیونکہ یہ ڈاٹ سے بھی کنیکٹ ہوتا ہے. یاد رکھو، جب لوکل سرور آپ کے پاس انسٹال ہے ایکسٹینڈ الائن سسٹم پہ، تو وہ ڈاٹ سے بھی کنیکٹ ہوتی ہے. اگر یہاں سے آپ لوکل لکھ دے وہ تب بھی وہ کنیکٹ ہوگا، یا اگر آپ یہاں سے اس سسٹم کا نیم لکھ دے تب بھی کنیکٹ ہوگا. ٹھیک ہے، تو ان تینوں آپشنز ہیں آپ کے پاس کہ آپ سلیش سے پہلے آپ کو اگر آپ جس سے بھی کنیکٹ کرنا چاہتے تو کنیکٹ ہو جاؤ. ٹھیک ہے، سو ناؤ پریس آن کنیکٹ بٹن. جب یہ کنیکٹ ہو جاتا ہے تو یہاں سے آپ کو آنا ہے یہاں پہ، یہاں سے اس فولڈر میں جانا ہے جہاں ہم نے اس کو کریٹ کیا تھا، فائنل پروجیکٹس ٹائم ٹیبل جنریٹر ڈیسکٹاپ. ٹھیک ہے، یہاں سے آپ کو دو فولڈر یہاں سے آپ کو بنانے ہیں. ادھر آپ کو ٹو فولڈرز کریٹ کرنا ہے، دا ون از فار ڈیٹا بیس، ٹھیک ہے، اینڈ دا ون از فار اپلیکیشن. ایک آپ کے لیے ہوگا ڈیٹا بیس کے لیے، اور ایک ہوگا آپ کے لیے اپلیکیشنز کے لیے. سو ناؤ کاپی دا پاتھ اینڈ کریٹ ڈیٹا بیس ہے. ٹھیک ہے، سو اس پاتھ کو کاپی کریں اینڈ گو ٹو SQL سرور، رائٹ کلک آن ڈیٹا بیس اینڈ پریس دا نیو ڈیٹا بیس آپشنز. ٹھیک ہے، یہاں سے آپ کو ڈیٹا بیس کا نیم لکھنا ہے، وہ پاتھ کاپی کریں، پھر یہاں سے یہاں پہ آ جاؤ. ٹھیک ہے، سو ناؤ رائٹ دا ڈیٹا بیس نیم ہیئر. سو ڈیٹا بیس نیم از آٹو ٹائم ٹیبل ڈی بی مینس ڈیٹا بیس. ٹھیک ہے، اور یہاں سے آپ کو اس کو جہاں پہ آپ کو اس کو اسٹور کرنا ہے، کنٹرول اے اینڈ ان کنٹرول وی، اور اسی طرح یہاں سے بھی یہاں پہ بھی. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ وہ پاتھ جہاں پہ آپ کو یہ ڈیٹا بیس کریٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، اسٹور کرنا ہے. سو ناؤ پریس دا اوکے بٹن. جب آپ اس کو پریس کریں گے مطلب اوکے، اور جب یہ کمپلیٹ ہو جاتے ہیں تو یہاں سے آپ کو ملتا ہے ایک ڈیٹا بیس. اس کا جو ہے ایم ڈی ایف فائل اور ایل ڈی ایف فائل آپ کو یہاں پہ کریٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جب یہاں پہ یہ دو فائل کریٹ ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہے میٹا ڈیٹا فائل، اس کا مطلب ہے لاگ ڈیٹا فائل. اب یہ میٹا ڈیٹا فائل کیا ہے اور لاگ ڈیٹا فائل کیا ہے؟ تو میٹا ڈیٹا فائل وہ فائل ہے جس میں یہ ٹیبلز، یہ ڈیٹا سب کچھ یہاں پہ کریٹ ہوتا ہے، اسٹور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، سو اٹس دا میٹا ڈیٹا فائل ڈاٹ ایم ڈی ایف ایس کے ایکسٹینشن. ٹھیک ہے، اور یہاں سے جو ایل ڈی ایف ہے دیٹ از دا لاگ، یہ ڈیٹا بیس کس طرح یوز ہوا، اس میں کون کون سے کام کس کس ٹائم پہ ہوا. ایک یہ بھی آپ کر سکتے ہو تھرو دا ہیلپ آف ایل ڈی ایف فائل، کہ آپ اپنے ڈیٹا بیس کو ریسٹور بھی کر سکتے ہو یوزنگ آلسو ود دا ہیلپ آف ایل ڈی ایف فائل. ٹھیک ہے، جس کا ایکسٹینشن ہے ایل ڈی ایف. اس کے ساتھ بائی ڈیفالٹ انڈر اسکور لاگ بھی آیا، مینس لاگ ڈیٹا فائل. ٹھیک ہے، سو ناؤ کلوز. یہاں سے آپ کو اس ڈیٹا بیس کو ایکسیس کیسے کرنا ہے؟ جب آپ یہاں سے اس کو ایکسپینڈ کرو گے تو یہاں پہ آپ کو ڈیٹا بیس ملے گا جو آپ نے کریٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، چلیے میں یہاں پہ آتا ہوں. یہاں پہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے، ٹھیک ہے، نہیں یہاں پہ، اگر نہیں ہے تو یہاں سے ریفریش کرو، پھر یہاں پہ آ جائیے، پھر ایکسپینڈ کر دو. ٹھیک ہے، اب مسئلہ یہ ہے کہ اس ڈیٹا بیس کو ہم دوبارہ کیسے اوپن کریں گے. کوشچن یہ بنتا ہے کہ ہم اس ڈیٹا بیس کو دوبارہ کیسے اوپن کریں گے. سو ناؤ یہاں سے آپ کو اس کو کیسے اوپن کرنا ہے، یہاں سے جاؤ
यहाँ पे इस डेटाबेस में, इस पे क्लिक नहीं करना है। ज्यादातर स्टूडेंट्स क्या करते हैं, जिस तरह मैंने इस फाइल को ओपन किया, फिर राइट सेलेक्ट एंड द पाथ को सेलेक्ट किया और फिर यहाँ पे मैं यहाँ से, ऐसा नहीं करना है। ये ऑलरेडी इस केवल सर्वर पे आपको यहाँ से मैनेजमेंट स्टूडियो में जाना है। किधर जाना है? मैनेजमेंट स्टूडियो में जाना है। यहाँ से जिस सर्वर पे आपने इसको क्रिएट किया उस सर्वर पे जाना है और फिर डेटाबेस में, और यहाँ पे अपने डेटाबेस पे आना है। यहाँ से ये है आपका डेटाबेस। उधर से ओपन नहीं होते, आप इसके पे डबल क्लिक करो, नहीं, दैट इज डेटाबेस, ठीक है ना। इसको एक्सेस करने के लिए आपको कुछ चीजों की जरूरत पड़ेगी। द वन इज एसक्यूएल सर्वर एंड द सेकंड वन इज अ क्लाइंट टूल, दैट इज एसएसएमएस एसक्यूएल सर्वर मैनेजमेंट स्टोरेज, ठीक है। अच्छा, इसमें हम टेबल्स क्रिएट करते हैं। ये मुझसे ज्यादातर स्टूडेंट्स सवाल करते हैं और क्वेश्चन करते हैं कि सर हमने डेटाबेस क्रिएट कर लिया, इसको हम दोबारा कैसे ओपन करें? यार इसको ओपन नहीं करना है, इसको एक्सेस करना है, इसमें इनसाइड काम करना है, ठीक है ना। तो इसमें हम काम कैसे करेंगे? विद द हेल्प ऑफ एसक्यूएल सर्वर एंड क्लाइंट टूल जो हमारे पास है। इसे यहाँ पे हम कौन सी टूल यूज करते हैं? माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो। सो नाउ राइट क्लिक, देन सेलेक्ट योर डेटाबेस, प्रेस द प्लस बटन एंड देन सेलेक्ट योर टेबल्स एंड राइट क्लिक एंड न्यू टेबल्स, ठीक है। यहाँ से आपको टेबल क्रिएट करना है। अब यहाँ पे मुझे कौन कौन से टेबल्स की जरूरत पड़ेगी? हाँ, कोर्स की जरूरत पड़ेगी। सो नाउ कोर्स आईडी इंटीजर, नहीं, वो तो इंटीजर है हमारे पास, कोर्स और इसका टाइटल, ठीक है। एन और चार, चलो मैं इसको 150 कर देता हूँ। और यहां से इसको मैं इस एक्टिव कर देता हूँ, इसका स्टेटस है इस एक्टिव। अगर ये एक्टिव है मतलब ये ट्रू है तो ये टेबल रिट्रीव करेगा, इसमें इशू होगा। अगर ये इस एक्टिव नहीं है तो मतलब नहीं। यहां से इसको मैं वेट करता हूँ और बाय डिफॉल्ट इसका वैल्यू क्या होगा? बाय डिफॉल्ट द वैल्यू ऑफ दिस इज एक्टिव एट्रीब्यूट इज जीरो, नहीं, चलो मैं वन कर देता हूँ, ठीक है, बाय डिफॉल्ट। एंड राइट क्लिक एंड सेलेक्ट दिस कोर्स आईडी, दिस मार्क हैज ए प्राइमरी की, एंड नाउ गो टू द आइडेंटिटी एंड मार्क इज आल्सो हैज ए आइडेंटिटी कॉलम, ठीक है। एंड नाउ राइट क्लिक ऑन दिस एंड कोर्स एंड टाइप द नेम ऑफ दिस टेबल इज कोर्स टेबल, ठीक है। नाउ प्रेस द ओके बटन। तो यहां से आपको एक टेबल आपने क्रिएट किया यहाँ पे। अब इस टेबल में आप काम कैसे करोगे? बाद टेबल्स को हम बाद में क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन पहले हमें ये जानना है कि हम इस टेबल्स में काम कैसे करेंगे, इसमें हम डेटा कैसे इंसर्ट करेंगे, ये क्वेश्चन बनता है ना यहाँ पे। सो नाउ रिफ्रेश एंड कम टू द कोर्स टेबल एंड एडिट टॉप 200 रोज। इसको मैं ग्राफिकल्स की ज्यादातर यूज करूंगा आपको, ठीक है। अच्छा, तो यहां से मैं एक लिखता हूँ, कोर्स का नाम मुझे बताओ, नहीं कोर्स चलो मैं एक, अच्छा इस कोर्स के साथ हमें एक और फील्ड भी चाहिए जो हमारे पास क्या है, क्रेडिट हावर है। इस कोर्स का क्रेडिट हावर कितना है? तो यहाँ से मुझे दोबारा डिजाइन में जाना है, यहाँ से मुझे जाना है CRHRS क्रेडिट हावर्स, ठीक है। यहाँ से आपको इसको इंटीजर में लिखना है, क्योंकि किसी का एक होता है, दो होता है, तीन होता है, चार तक होता है, ठीक है। सो नाउ क्रेडिट हावर मस्ट भी यहाँ पे आपको एंटर करना है, ठीक है। तो यहाँ से इसको मैं राइट क्लिक करके सेव करता हूँ, इसको दोबारा क्लोज करो, इसको भी क्लोज करो, जरूरत नहीं है इसका। और राइट, यहाँ से आपको राइट क्लिक करना है, एडिट टॉप 100 पे जाना, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे डेटा एंटर करता हूँ। एक काम करते हैं, ये डेटा हम यूजर इंटरफेस से एंटर करेंगे, इसके लिए हम यूजर इंटरफेस बनाएंगे। चलो मैं इसको छोड़ता हूँ यहाँ पे, हम वहां से इसको करेंगे, ठीक है। बाकी अगर आपको सीखना है, ठीक है, तो आप हमारे चैनल से सीख सकते हो इसके सर्वर का कोर्स, यहाँ वहाँ पे जाओ और यहाँ से आप उसको
यूज कर सकते हो क्या, हमें इंसर्शन कैसे करने, हमें डिलीशन कैसे करने, हमें सिलेक्शन कैसे करने, ठीक है। वो ऑलरेडी हमारे चैनल पे ऑलरेडी कोर्स है, वहां से आप सीख सकते हो, ठीक है। सो नाउ राइट क्लिक एंड क्रिएट द अनदर टेबल व्हिच इज द रूम्स। सो नाउ द रूम आईडी, टाइम टेबल में रूम भी होता है ना, रूम आईडी इंटीजर, रूम नंबर, नहीं आईडी अलग है, रूम नंबर अलग है, नंबर अलग है। आईडी 1 2 3 5 सीरीज हो गई प्राइमरी की होगा, और जो रूम नंबर है वो ए भी हो सकते हैं, बी भी हो सकते हैं, एस भी हो सकते हैं, डी भी हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से इसको मैं इनवर्ट 4 कर दूंगा और ज्यादा से गालिन में 5 रख दूंगा, ठीक है। और यहाँ से रूम नंबर, इसका कैपेसिटी होगा, यहां से इसमें कैपेसिटी, कैपेसिटी स्पेलिंग ठीक, ठीक है स्पेलिंग, चलो मैं यहाँ से यार चेक करता हूँ, ये हमारी जो स्पेलिंग है ना कंप्यूटर स्टूडेंट्स होते हैं, कैपेसिटी ये ना बस यार, इसको यहाँ से कॉपी करें, यहाँ पे पेस्ट करें, ठीक है। हमारे ज्यादातर जो ने इस फिल्म का इश्यूज है, अच्छा कैपेसिटी ठीक है। यहाँ से इसको मैं इंटीजर में लेता हूँ, ज्यादा से ज्यादा 50 कैपेसिटी होती है, 100 ज्यादा से ज्यादा 100 तक होती है, ठीक है। लेकिन 100 नहीं होती है, 50 40 70 80 60 ये होती है, ठीक है। यहाँ से इसकी कैपेसिटी, अब यहाँ से इसको मैं इज एक्टिव करता हूँ, अगर ये इज एक्टिव है ये रूम, तब यहाँ पे आके इसको मैं डिफॉल्ट वैल्यू क्या देता हूँ, इसको 0 1 बाई डिफॉल्ट इसको एक्टिव करो, ठीक है। एंड नाउ द रूम आईडी मार्क हैज ए प्राइमरी की, एंड नाउ आल्सो सेट द सेट हैज ए आइडेंटिटी कॉलम, ठीक है। इसका एक सेट इंक्रीमेंट जो है वो 1 1 होना चाहिए, दैट्स मस्ट, ठीक है। एंड नाउ राइट क्लिक ऑन एंड एंटर द नेम ऑफ दिस टेबल, रूम टेबल, ठीक है। सो नाउ प्रेस द ओके बटन, अच्छा राइट क्लिक करो यहाँ से टेबल में, और आपको यहाँ पे क्रिएट करना है लैब्स, लैब्स को हमें क्रिएट करना है यहाँ से, जिससे हमें पता चले कि हमारे पास कितने लैब्स हैं इसमें, ठीक है। सो नाउ लैब्स, लैब आईडी इसको इंटीजर करो, और ये लैब आईडी यहाँ पे हमें करना है, सो लैब आईडी एंड देन द लैब टाइटल और नंबर जो भी आपको लिखना है, चलो मैं लैब नंबर ही डालता हूँ, ठीक है। और इसको मैं इनवर्ट 4 करता हूँ, और इनवर्ट 4, और इसको मैं तकरीबन ये 30 देता हूँ, क्योंकि इसमें लिखा होता है कि कंप्यूटर लैब है ये, मतलब मुख्तलिफ लैब्स होते हैं, ठीक है। चलो बस मैंने 30 कर दिया, जो भी टाइटल डालना है बस डाल दें, ठीक है ना। लेकिन रूम नंबर हमेशा ऐसी होती है कि रूम 1, रूम 2, रूम 3, इसको मैं ऐसे करता हूँ 4 कर देता हूँ, ठीक ये कर देता हूँ। इसको आप किस तरह इसको डालना है यहाँ पे, ROM स्पेस 1 2 3, चलो मैं इसको नहीं, इसमें मैं से करता हूँ 6 नहीं 10 तक कर देता हूँ, ठीक है। जो भी नंबर आपको डालना है यहाँ पे डाल दो, ठीक है। और यहाँ से इसको भी मैं, अच्छा अगर जब आप इसको चेंज करोगे तो आपके पास एरर आएगा, अपडेशन नहीं होगा। तो यहाँ से आपको टूल्स में जाना है, ऑप्शन में जाना है, ठीक है। यहाँ से डिजाइनिंग में जाना है, यहाँ से इस चेक को खत्म करना है, देन प्रेस द ओके बटन, देन राइट क्लिक, फिर आपके साथ ही अपडेट होगा ये टेबल, ठीक है। सो नाउ यहाँ पे हमको ये लैब, और यहाँ से इस लैब का कैपेसिटी कितना है, और इसका कैपेसिटी इंटीजर, अब इसका इज एक्टिव स्टेटस है कि मतलब ये एक्टिव है कि नहीं, मतलब रेडी है काम के लिए कि नहीं। बाय डिफॉल्ट मैं इसको 1 कर देता हूँ, मार्क इट एज ए प्राइमरी की, एंड देन ये आइडेंटिटी स्पेसिफिकेशन, नाउ सेट दिस, ठीक है। सो नाउ राइट क्लिक एंड एंटर द नेम ऑफ दिस टेबल इज लैब टेबल्स, लैब टेबल्स, ठीक है। अच्छा अब हमें यहाँ पे क्या करना है, एक और टेबल बनाए, राइट क्लिक करो, यहाँ से रिफ्रेश करो, तो आपको यहाँ से ये टेबल्स आपको मिल जाएगी, ठीक है। सो नाउ क्लिक द टेबल, और हमें ऐड करने हैं यहाँ पे लेक्चरर्स, जो हमारे टीचर्स होते हैं, ठीक है। सो नाउ यहाँ पे हमें लिखना है लेक्चरर आईडी, यहाँ से मुझे क्या करना है, यहाँ पे इसका फुल नेम डालना है,
चलिए मैं इसको 150 कर देता हूँ, और यहाँ से हमें इसको ये लेक्चरर आईडी, फुल नेम, और क्या डालना है हमें यहाँ पे इस एक्टिव, चलो मैं नहीं इसको मैं से करता हूँ, इसका कांटेक्ट नंबर भी मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ, ठीक है। ये ऑप्शन रहेगा, डालना है तो डाल दो, यहाँ से इस मूवमेंट इस एक्टिव कर देता हूँ, ठीक है, इस एक्टिव, और इसको मैं बैट, ठीक है। यहाँ से मैं इसको अनचेक कर देता हूँ, इसको बाय डिफॉल्ट वन, और इसको मार्क एज आई डी, एंड नाउ गो टू द identification of this attributes and now mark it as is identity column. Now right click and enter the name which is LECT or lecture tables, ठीक है, इसको सेव करो यहाँ पे। अच्छा, यहाँ से मुझे एक और टेबल क्रिएट करना है जो हमारे पास है सेमेस्टर, ठीक है, सेमेस्टर आई डी। यहाँ पे हमें सेमेस्टर सेमेस्टर नेम, सेमेस्टर वन, सेमेस्टर टू, सेमेस्टर थ्री, सेमेस्टर फोर, सेमेस्टर एट, फाइव सिक्स सेवन एट तक होती है, ज्यादा नहीं होती, ठीक है ना। यहाँ से हम इसको एनुअल चार, और इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ बस 50 ज्यादा है, ठीक है, काफी है बस इसके लिए। सेमेस्टर नेम और यहाँ पे मुझे क्या लिखते हैं, वो तो हम कैपेसिटी के बेस पे करेंगे ना, हाँ तो सेक्शंस होते हैं ना इनसाइड द सेमेस्टर। अच्छा चलो मैं यहाँ से सेमेस्टर नेम, ठीक है, यहाँ से मैं इसको एजेक्टिव कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ से इसको बेट, एंड नाउ क्लिक दिस, एंड यहाँ पे वन, एंड देन सेलेक्ट दिस वन, क्लिक, एंड यहाँ से आपको करना है इज आइडेंटिटी कॉलम को यस, ठीक है, यहाँ से क्लिक करो, और यहाँ से आपको करना है सेमेस्टर टेबल, ओके, नो प्रेस द ओके बटन। अच्छा अब हमें यहाँ पे इसके लिए वो सेक्शंस बनाने हैं कि एक सेमेस्टर में कितने सेक्शंस हैं, एक है, दो है, तीन है, चार है, पांच है, कितने सेक्शंस हैं हमारे पास, ठीक है। तो चलो, लेकिन अगर सेक्शन हम यहाँ पे ऐड करेंगे, अच्छा इसमें हमें फिर बेज बनाने हैं, अच्छा तो यहाँ पे और हमें क्या क्रिएट करना है, प्रोग्राम को भी क्रिएट करना है। सो नाउ लेट्स क्रिएट द प्रोग्राम टेबल, सो प्रोग्राम आईडी, और यहाँ से हमें लिखना है इसका टाइटल, प्रोग्राम का टाइटल क्या है, ठीक है, एनवर चार 150 टाइटल, इसका नेम लिख दे बस, ठीक है, और इसको एजेक्टिव हम करते हैं, यहाँ से इसको बाय डिफॉल्ट वन, इन नो मार्केट दिस एट्रीब्यूट हैज अ प्राइमरी, कैन आल्सो सेट द प्रॉपर्टी इज आइडेंटिटी कॉलम, ठीक है, यस, सो नाउ राइट क्लिक एंड प्रोग्राम टैब, ठीक है, ये एएस में प्रोग्राम, ये नहीं इसमें, चलो बस मैंने अभी किए बस, ठीक है, वो नेम में मैंने ऑलरेडी एंटर किए, चलो मैं यहां से इसको हटा भी दूंगा, ये यहां से इसको भी खत्म करो, राइट क्लिक एंड सेव द टेबल, ठीक है। चलिए अब ऐसा करते हैं हम यहाँ से यहाँ पे कि हमें प्रोग्राम और सेशंस की, मतलब एक से एक प्रोग्राम में कितने सेमेस्टर्स हैं, ठीक है, एक प्रोग्राम में कितने सेमेस्टर्स हैं हमें ये ऐड करने हैं। प्रोग्राम हमारे पास फॉर एग्जांपल कंप्यूटर साइंस, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और दूसरा आईटी, ठीक है, अगर ये तीन है तो फिर हमें यहाँ पे इसको सेमेस्टर ऐड करना है, हर प्रोग्राम को सेमेस्टर ऐड करना है। तो यहाँ से मैं लिखता हूँ
सेमेस्टर आर मीन्स अ प्रोग्राम, सेमेस्टर आईडी, ठीक है, इंटीजर, और यहां से मैं इसको देता हूं इसका टाइटल, ठीक है, और यहां लिखता हूं मैं, अच्छा टाइटल यहां पे हमें लिखना है, फिर वर्चर इसको मैं 150 करता हूं, और यहां से हमें लिखना है यहां पे कि प्रोग्राम आईडी कौन सा है, और यहां से सेमेस्टर आईडी कौन सा है, ठीक है, अच्छा यहां से इसको इजेक्टिव कर दो, अगर इसको बाय डिफॉल्ट बिट, और यहां से इसको वन कर एंड सेलेक्ट दिस इज एज एज ए प्राइमरी की एंड नाउ, तो यहां से हम प्रोग्राम को सेमेस्टर ऐड करेंगे, प्रोग्राम को हम सेमेस्टर ऐड करेंगे, ठीक है, सो नो राइट क्लिक एंड यहां पे हमें क्या करना है, यहां से हमें प्रोग्राम सेमेस्टर टेबल, अच्छा अब यहां से, अच्छा यहां पे रिलेशनशिप भी बना हुआ, राइट क्लिक करो रिलेशनशिप एंड नाउ प्रेस द ऐड बटन, गो टू दिस एंड सेलेक्ट योर प्राइमरी की टेबल, सो दिस इज द प्राइमरी की एंड नाउ सेलेक्ट प्राइमरी की एंड देन सेलेक्ट द फॉरेन की, प्रेस ओके बटन, क्रिएट करो सेमेस्टर का भी, सो नाउ सेलेक्ट द प्राइमरी की टेबल सेमेस्टर, सेलेक्ट सेमेस्टर आईडी एंड आल्सो सेलेक्ट द सेमेस्टर आईडी, प्लेस ओ प्रेस ओके बटन, क्लोज एंड राइट क्लिक एंड सेव द चेंजेस, ठीक है, अब यहां से आपको क्या करना है, यहां से आपको आना है सेमेस्टर ही, अच्छा ये हमारे पास सेमेस्टर कॉन्फ़िगरेशन, यहां से हमें लेक्चरर्स और सब्जेक्ट्स की रिलेशनशिप बनाना है कि ये लेक्चरर कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाता है, ठीक है, तो यहां से हमें सब्जेक्ट लेक्चरर सब्जेक्ट आईडी एलसीटी लेक्चरर सब्जेक्ट आईडी, ठीक है, यहां से इंटीजर, यहां से इसका टाइटल, ठीक है, जो भी होना है या सेम ही वो सब्जेक्ट का नाम यहाँ पे डाल दो या जो भी आपको यहाँ पे डालना है शॉर्टकट वो डाल दो यहाँ पे, ठीक है, ज्यादातर शॉर्टकट होते हैं सब्जेक्ट का फुल नेम होते हैं लेकिन जब टीचर के साथ आते हैं उसका शॉर्टकट बन जाता है, ठीक है, तो चलिए यहाँ से मैं इसको इनवर्स चार करता हूँ और इसको मैं 150 तक इसका लेंथ, और यहाँ से अब यहाँ से होगा लेक्चर आई डी इंटीजर और सब्जेक्ट और कोर्स आई डी में भी कोर्स आई डी नॉट सब्जेक्ट आई डी, सुनो सेलेक्ट कोर्स आई डी, कोर्स आई डी और यहां से इसको कर दो इंटीजर और यहां से इज एक्टिव बेटा, इसको खत्म कर दो, यहां से इसको वन करो, यहां से क्लिक करो प्राइमरी की एंड नाउ सेलेक्ट दिस कॉलम हैज एड्रेस आइडेंटिटी कॉलम, सो नाउ सेलेक्ट दिस यस एंड राइट क्लिक एंड क्रिएट द लेक्चरर सब्जेक्ट टेबल, नाउ प्रेस द ओके बटन, यहां से इसके रिलेशनशिप भी बनाओ, सो राइट क्लिक रिलेशनशिप ऐड, यहां से जाओ आपको यहां पे क्या करना है लेक्चरर टेबल्स एंड नाउ सेलेक्ट द लेक्चरर आईडी एंड आल्सो हियर सेलेक्ट द लेक्चरर आईडी ओके एंड देन प्रेस ऐड बटन एंड ऐड अनदर वन व्हिच इज द कोर्स, सो नाउ सेलेक्ट कोर्स एंड सेलेक्ट देयर प्राइमरी की दिस टेबल एंड नाउ आल्सो सेलेक्ट हियर सेलेक्ट द फॉरेन की एंड नाउ प्रेस ओके क्लोज राइट क्लिक एंड सेव द चेंजेस, ठीक है, यहाँ पे ये हमारे साथ सेव हो गया, ठीक है, अच्छा अब यहाँ से हमें मतलब हमने इसे वो ऐड कर दिया कि एक लेक्चरर ये कर सकता है इस मतलब ये मतलब सब्जेक्ट्स पढ़ाता है, ठीक है, अच्छा तो ये था हमारे पास डेटा टाइप, मतलब हमारे पास क्यों हमारे पास एक डेटाबेस जिसके जिसमें हम स्टोर करेंगे हमारे पास कोर्सेज कौन से होंगे, लैब्स कौन से होंगे, लेक्चरर सब्जेक्ट कौन से होंगे, ये सब चीजें, कोर्स की ऑलरेडी क्रेडिट हावर भी है सब कुछ है, ठीक है, सो नाउ अच्छा अब यहाँ पे हमें एक यूजर भी चाहिए ना यहाँ पे, अच्छा तो चलिए यहाँ पे मैं एक यूजर बस एक यूजर ही होगा यहाँ पे, सो नाउ यूजर आई डी इंटीजर, यहाँ से उसका यूजर नेम होगा चलो मैं 150 कर देता हूँ इसका पासवर्ड इसको भी और मैं 450 लेते हैं और इसको एज एक्टिव इसका बस और कुछ नहीं बस यूजर नेम पासवर्ड ठीक है क्योंकि हमें टाइम टेबल पे फोकस देना है सो नाउ यहाँ पे वन बाय डिफॉल्ट में कर देता हूँ इसको और इसको
चेक और यहां से मैं इसको यस कर देता हूं, राइट क्लिक एंड क्रिएट अ टेबल इज यूजर टेबल, ठीक है। यहां से मैं इसको ओके कर देता हूं। सो ये हमारे पास डेटाबेस है। चलिए मैं इस डेटाबेस डायग्राम में जाता हूं, न्यू डायग्राम, यस, एंड इन टेबल्स को मैं विद इन टेबल्स को मैं यहां पे लेकर आता हूं, ठीक है। अच्छा ये देखो, अब यहाँ पे हमें टाइम टेबल क्रिएट करना है, उसके लिए भी टेबल क्रिएट करने है, टाइम टेबल के लिए भी, ठीक है, हाँ, स्टोर करने के लिए। सो यहाँ पे हमें टाइम टेबल में क्या चाहिए, यहाँ से राइट क्लिक करता हूँ, मैं एक टेबल बना लेता हूँ, इस डायग्राम को भी स्टोर करता हूँ, ई आर डी टाइम टेबल डी बी, ठीक है। अच्छा यहाँ से हमें एक टाइम टेबल भी बनाना है, तो यहाँ से टाइम टेबल आई डी, ठीक है, यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, यहाँ पे ये आई डी आएगा यहाँ पे कि प्रोग्राम सेमेस्टर, सेमेस्टर कौन सा है, ठीक है, और इसको आई डी, और फिर यहाँ से हमारे पास डे कौन सा है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे मैं एक और फील्ड को भी ऐड करता हूँ यहाँ पे, कि आपको डे का सेटिंग भी करना है, कि हमें किन किन डेज पे हमें क्या चाहिए, टाइम टेबल चाहिए, डेज में आएंगे ना, 8 घंटे का होगा बस, आठ से पांच बजे तक नॉर्मली ये होता है। चलो हम वहां से कस्टमाइजेशन डाल देंगे, जैसे आपको डालना है डाल, ठीक है। अच्छा यहाँ से प्रोग्राम सेमेस्टर आईडी, ठीक है। अच्छा एक काम करते हैं यहाँ पे, कि यहाँ पे हमें एक और टेबल्स को भी ऐड करना है, ठीक है, राइट क्लिक एंड ऐड द टेबल्स व्हिच इज डे, ठीक है। सो नाउ राइट हियर इज द डे आईडी, क्योंकि मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे बार बार रिपीट होगा ना, बार बार रिपीट नहीं करना है, बस सिर्फ आईडी को रिपीट करना है। तो यहाँ पे ऐसा करते हैं हम कि हम यहाँ से हमें इसका नेम, ठीक है, और यहाँ से नंबर 4 50, और यहाँ से इसका जो है वो इस मतलब एक डे पे, फॉर एग्जाम्पल यूनिवर्सिटी मतलब हाफ टाइम ओपन होती है, यूनिवर्सिटी फुल टाइम भी ओपन हो सकती है, फ्यूचर में हो सकता है ना, तो हम इन चीजों को भी यहाँ पे हमें डालना है। तो हम हर डे पे टाइम स्लॉट डिफाइन करेंगे, हर डे की टाइम स्लॉट हम एक बार एंटर करेंगे, बाद में ये ऑटोमेटिकली क्रिएट होगा, ठीक है। सो नाउ यहाँ पे ये डे आई डी और नेम, यहाँ से इसको मैं करता हूँ इसकी जो है वो स्टार्ट टाइम, इसको मैं टाइम कर देता हूँ, और इसका जो एंड टाइम है वो भी यहाँ से मैं टाइम लेता हूँ, ठीक है। तो हर डे का जो एंड टाइम है और स्टार्ट टाइम है, एंड टाइम और जो मतलब स्टार्ट टाइम है, वो यहाँ से हम ऐड करेंगे, ठीक है। सो नाउ मार्केट इज ए प्राइमरी की एंड सेलेक्ट इज एज आइडेंटिटी स्पेसिफिकेशन, नाउ यस, और यहाँ से इसको इज एक्टिव कर दो, ठीक है। और यहाँ से हम इसको ब्रेट, और यहाँ से इसको मैं 1 कर देता हूँ, और यहां से इसको मैं सेव कर देता हूं। यहां से हमें क्या करना है, टाइम टेबल, ये काम करते हैं यहां पे हमें टाइम स्लॉट बस उधर हम ऐड करेंगे। तो यहां से ऐसे करते कि ये जो स्टार्ट और एंड टाइम है इसको मैं डिलीट करता हूं, इसकी कोई जरूरत नहीं है, वो हम वहां से कर लेंगे, ठीक है। तो यहां से मैं सेव करता हूँ और इसको करता हूँ डे टेबल, ठीक है। यहां से हम डेज एंटर करेंगे इसमें, एंड नाउ राइट क्लिक एंड ऐड इन द टेबल, और जो डिफाइन करेगा स्लॉट्स, ठीक है, स्लॉट्स डिफाइन करेगा। तो यहां से मैं इसे करता हूं डे स्लॉट्स, डे स्लॉट आईडी, ठीक है। यहां से हमें क्या करना है, स्लॉट नेम या स्लॉट टाइटल, ठीक है। यहां से फॉर एग्जांपल स्लॉट टाइटल क्या है, अगर आपको डालना है मॉर्निंग 1, मॉर्निंग 2, मॉर्निंग 3 भी डाल सकते हो, या ये भी डाल सकते हो कि फ्रॉम मतलब 9:30 AM to 11 और मे बी 10 जो भी हो, ठीक है। तो यहाँ से शॉर्ट स्लॉट टाइटन यहाँ से आप डाल सकते हो, तो इसको नंबर 4 50 बस, ठीक है। यहाँ से अब होगा टाइटल, यहाँ से इसका होगा स्टार्ट टाइम, ठीक है, और वो होगा हमारे पास टाइम 7 में, और इसका एंड टाइम होगा, हर स्लॉट का स्टार्ट और एंड टाइम होगा, ठीक है। तो यहाँ से इसको भी मैं करता हूँ, और ये क्या होगा, इसमें डे आईडी होगा,
ये कौन से डे का स्लॉट है, ठीक है। तो यहाँ से इसका एन और ये जरूरी है, और इसको मैं यहाँ से इजेक्टिव करता हूँ बेटा एन नॉट दिस, ठीक है। इसको मैं बाई डिफॉल्ट वन कर देता हूँ, और यहाँ से इसको मैं फॉल्स कर देता हूँ, मतलब प्राइमरी की एंड देन दैट इज इज आइडेंटिटी कॉलम। सो नाउ राइट क्लिक एंड सो द टेबल इज द डे स्लॉट टेबल, ठीक है। डे टाइम स्लॉट, ठीक है, डे टाइम स्लॉट, ठीक है। यहां से मैं इसको ओके करता हूँ, यहां से मैं टाइम डालता हूँ उसमें, और यहां से इसका रिलेशनशिप में क्रिएट करता हूँ उस रिलेशनशिप एंड एड द एड बटन। नाउ प्रेस दिस एंड सेलेक्ट द डे टेबल एंड सेलेक्ट द डे आई डी एंड ऑलरेडी सेलेक्ट द यहाँ पे भी आपको फॉरन की सेलेक्ट करना है, तो यहाँ से भी क्लोज एंड राइट क्लिक एंड सेव टाइम टेबल, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ से टाइम टेबल में हम इसको ऐड करेंगे, एक सेमेस्टर में कौन से टाइम स्लॉट में, यहाँ से करते हम के इसको इंटीजर कर दो, यहाँ से हम इसको करते कि एक टाइम टेबल, एक टाइम टेबल में कौन से स्लॉट पे कौन सा डे, और यहाँ लेडीज के पास डे है, हमारे पास डे में ना, चलिए मैं डे आईडी भी यहाँ पे ऐड करता हूँ, यहाँ से क्या होगा कौन से कौन सा मतलब दिन है डे, ठीक है, यहाँ से उसके कौन से टाइम स्लॉट पे कौन सा सेमेस्टर, ठीक है, और यहाँ से हमें क्या करना है, यहाँ से कौन सा टीचर यहाँ पे पढ़ा रहे हैं तो हमें वो सेलेक्ट करना है। तो यहाँ से आ जाओ लेक्चर सब्जेक्ट टेबल, ठीक है, यहाँ से लेक्चर सब्जेक्ट आईडी हम उठा लेंगे, यहाँ से इसको अब ये कौन सा मतलब टाइम पे ये पे, अब यहाँ पे हमें रूम या लैब डिफाइन करना है, ठीक है। तो अब लैब या रूम हमें डिफाइन करना है, तो यहाँ पे हम कैसे करेंगे, या तो लैब होना चाहिए या रूम होना चाहिए, हाँ ये भी है। चलिए मैं यहाँ से रूम आईडी, यहाँ से मैं लेब आईडी, चलिए मैं इसको ऑप्शनल कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ से करता हूँ मैं इसको कि मैं इसको ऑप्शनल नहीं, इसको मैं रख देता हूँ, फिर बाद में आपको समझाता हूँ कि इसमें मैं क्या करना है, ठीक है। तो चलिए लेक्चर सब्जेक्ट आईडी, रूम आईडी, रूम आईडी, लेब आईडी। अच्छा, अब यहाँ पे हमें एक और चीज भी करना है ये कोर्स टेबल में, कि यहाँ पे मैं डिजाइन में यहाँ से ये कोर्स जो है ये इस लैब में होना चाहिए, इस लैब या इस रूम, ये किस में होना चाहिए, ठीक है, लैब में होना चाहिए या रूम में होना चाहिए, ठीक है। सो नाउ सेलेक्ट द लैब जीरो एंड आल्सो द रूम इज वन, क्योंकि लैब के बहुत कम होते हैं, ठीक है, तो इसलिए मैं लैब को By default false रखता हूं और इसको true ही रखता हूं। तो यहाँ पे मैं इसको save करूंगा, तो यहाँ से हमें मिलेगा कि हमारे पास ये room का है या मतलब lab, ठीक है। अच्छा, एक और काम यहाँ पे करते, इसको एक आईडी बना लेते, इसको एक ही आईडी हम बना लेते हैं। वो हम कैसे बनाएंगे, यहाँ एक और टेबल हम क्रिएट करते हैं यहाँ पे, कि वो होगा हमारे पास यहाँ पे के रूम टाइप इंटीजर, ठीक है, यहाँ से होगा इसका नेम, मतलब टाइप नेम क्या होगा, टाइप नेम मतलब रूम है या लेब है, ठीक है, तो टाइप नेम यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ इनवर चार, और इसको मैं कर देता हूँ यहाँ से 10, ठीक है, ऐसे मैं इसको खत्म करता हूँ, इसको यहाँ से मैं प्राइमरी, ऐसे इसको आइडेंटिटी एंड यस करता हूँ मैं इसको, यहाँ से सेव, और इसको मैं करता हूँ रूम टाइप, ठीक है, टेबल, इसको सेव करते हैं हम यहाँ पे। अच्छा, इस रूम टाइप टेबल को हम यहाँ पे मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ, इसमें मैं रूम टाइप टेबल यहाँ से मैं इसको एडिट कर देता हूँ, यहाँ से मैं इसमें
ऐड करता हूँ ये रूम है ठीक है और ये लैब है ठीक है। अच्छा अब मैं इसको यहाँ से और ये जो हमारे पास रूम टाइप आईडी यहाँ पे होना चाहिए ठीक है, तो राइट क्लिक और ये रूम आईडी होना चाहिए तो इसको क्लोज करो, यहाँ से इसको कॉपी करो ठीक है। और ये जो कोर्स टेबल है हमारे पास इस लैब और इस रूम के बजाय नहीं, इसको क्लोज इसको डिलीट कर दो इस कॉलम और इस कॉलम को भी, और यहाँ पे इसको ऐड करो इसको इंटीजर ठीक है। तो यहाँ से हमें इसको क्लिक करना है, रिलेशनशिप में जाना है यहाँ से और हमें ऐड करना है एक रिलेशनशिप, ये ऑलरेडी इसमें कौन सा रिलेशन जी है, अच्छा ये इसका वो वाला है। सो चलिए यहाँ से हमें इसको रूम टाइप आईडी इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से हमें रूम टाइप आईडी प्रेस ओके एंड देन क्लोज एंड राइट क्लिक एंड सेव द चेंजेस ठीक है। तो यहाँ से अब हमें क्या मिलेगा टाइम टेबल में, अगर रूम है तो रूम का आईडी ले लो, अगर लैब है तो लैब का ले लो, जो भी है वो मतलब आप ले लो ठीक है। अच्छा अच्छा अब यहाँ पे ये लेक्चर भी हो गया, रूम भी हो गया, लैब भी हो गया, अब मैं और क्या यहाँ पे करना है, सब्जेक्ट्स भी हो गया। अच्छा अब यहाँ पे हमें ये लेक्चर सब्जेक्ट आईडी के थ्रू हम मतलब वो रिट्रीव कर देंगे ठीक है, मतलब लेक्चर कौन सा है सब्जेक्ट कौन सा है वो हम यहाँ पे रिट्रीव कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे दोनों आईडीज के थ्रू हमें मिल सकती है ठीक है, तो वो उसकी ज़रूरत हमें नहीं है, बस ये हो जाएगा यहाँ पे। अब इसको यहाँ पे अब किस चीज़ की ज़रूरत है, टाइम स्लॉट भी हो गया, प्रोग्राम सेमेस्टर भी हो गया, लेक्चर सब्जेक्ट्स भी हो गया, रूम आईडी भी हो गया, ये भी हो गया। नहीं आप इनको पीसीडी की जरूरत है ही नहीं, अच्छा इस टाइम टेबल का स्टार्ट डेट होगा और एंड डेट भी होगा कि ये टाइम टेबल आपको स्टार्ट कहाँ से करना है और एंड कहाँ से करना है ठीक है। तो आपको यहाँ पे यूजर इंटरफेस को आपको एक दो फील्ड मिलेगी जो आपको इस डेट से इस डेट तक इस टाइम टेबल वैलिड होगा, अदरवाइज ये टाइम टेबल नहीं चलेगा फिर। तो यहाँ से मैं इसका स्टार्ट डेट लिखता हूँ कि टाइम टेबल कब से स्टार्ट होगा ठीक है, और इसका एंड डेट भी मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ। सो इस ये ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास वो मतलब है जिसके थ्रू हम वो चीज़ें रिट्रीव कर सकते हैं, सेमेस्टर रिट्रीव कर सकते हैं, प्रोग्राम भी रिट्रीव कर सकते हैं विद सेमेस्टर आईडी, यहाँ से इसकी जो लेक्चर सब्जेक्ट आईडी वो भी हम रिट्रीव कर सकते हैं, यहाँ से इसके थ्रू हम दोनों रिट्रीव कर सकते हैं, इसके थ्रू भी रिट्रीव कर सकते हैं, इसके थ्रू भी हम डे और इसके टाइम भी रिट्रीव कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे हमने ए सी बी इसको ले लिया ठीक है। या ऐसा करता हूँ मैं यहाँ पे ले लूँ उसकी आईडी, चलो फिर ऑप्टिमाइजेशन नहीं होगा तो फिर ऐसे कर तो मैं इसको भी डिलीट कर देता हूँ ठीक है। यहाँ से इसके थ्रू हम डे और टाइम स्लॉट भी ले सकते हैं, यहाँ से हम प्रोग्राम सेमेस्टर आईडी, लेक्चर सब्जेक्ट आईडी, रूम आईडी, लैब आईडी, स्टार्ट और एंड डेट ठीक है। यहाँ से मैं क्लिक कर देता हूँ इसको, इसको मैं यहाँ से टाइम टेबल टाइम टीबीएल टेबल ठीक है, ये टाइम टेबल टेबल से ठीक है। तो यहाँ से इसको क्लिक करूँ प्राइमरी की जैसे आइडेंटिटी कॉलम को यहाँ से यस कर दो ठीक है, और यहाँ से इसको सेव कर दो। अच्छा अब हमें यहाँ पे रिलेशनशिप बनाने हैं तो राइट क्लिक करो, यहाँ से रिलेशनशिप में डे टाइम स्लॉट हमें बनाना है तो यहाँ से आ जाओ यहाँ पे और इस डे टाइम स्लॉट को भी बना लो। सो नाउ एट द डे टाइम स्लॉट, सो डे टाइम स्लॉट को सेलेक्ट करो, यहाँ से इसका आई डी सेलेक्ट करो और यहाँ से इसका भी डे टाइम स्लॉट सेलेक्ट करो एंड नाउ प्रेस द ओके बटन, now create another one for program semester id, so now select the program semester table, select primary keys or now here select the foreign key, now add another relationship, so yahan se aapko lecture subject id, so lecture subject id yahan se select karna lecture subject id aur yahan se bhi aapko lecture subject id, press ok button, now add the room id, so now add the room id, so select the रूम आईडी और यहाँ से भी आपको रूम आईडी सेलेक्ट करो ठीक है, ओके करो। यहाँ से इसका ये जो इनफोर्स फॉर ये जो है ना ये कंस्टेंट इसको फाल्स करो ठीक है, यहाँ से एक और भी ऐड करो इसको भी फाल्स करो और वो क्या होगा हमारे पास लैब आईडी होगा। इसमें अब हम इसको
एम टी बी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जीरो बेस में हम बाई डिफॉल्ट ऐड कर सकते हैं, ठीक है। सो नाउ सेलेक्ट द लैब, यहाँ से सेलेक्ट करो लैब आईडी और यहाँ पे भी लैब आईडी, एंड नाउ प्रेस द ओके बटन, ठीक है, क्लोज और यहाँ से इसको सेव कर दो, ठीक है। तो ये हमारे पास टाइम टेबल, यहाँ पे इसकी एंट्री होगी कि इसका स्टार्ट डेट और यहाँ से इसके टाइम्स वगैरह हम यहाँ से ले सकते, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो गया, हमारे पास ये, चलिए मैं इस डायग्राम में अपडेशंस कर लेता हूँ, इसको जो जितनी भी हमारे पास टेबल, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ और यहाँ से मैं इसको दोबारा एड कर देता हूँ, सेलेक्ट ऑल द टेबल्स, ठीक है, इस यूजर टेबल को छोड़ दो और यहाँ से मैं अब इसको ऐड कर दिया। अब ये देखो, अब ये आईडी बन गया हमारे पास, ठीक है। अब इन सब की बिटवीन रिलेशनशिप है उसके बेस पे, ठीक है। तो ये हमारे पास है इस डुप्लीकेशन का आईडी, जिसके थ्रू हम टाइम टेबल जनरेट करेंगे और इसमें इसका डिटेल भी सेव होगा। जूम कर देता हूँ, ये हमारी एप्लीकेशन का जो आईडी है वो इसी तरह से, ठीक है। ये उसका ईआरडी है, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, इसको यहाँ पे रख दो, ठीक है। तो अब आपको ये ईआरडी अब ये हमारे पास इस डुप्लीकेशन, अब ये देखो ये आपको डैश डैश नजर आ रहा है, क्यों, क्योंकि इस पे जो इनफोर्स इंटीग्रिटी है, कंस्ट्रेंट है, वो इस पे अप्लाई नहीं हो रहा है। मतलब ये आप जीरो बेस में डाल सकते हो, तो टाइम टेबल का जो टेबल है उसमें जाके यहाँ से इसको एडिट करो, एक बार इसको एडिट करो, इसमें कुछ चेंज करने है हमें ताकि वो हम इसमें फाइनल कर सके। तो यहाँ से मैं टाइम टेबल में जाती हूँ इसके डिजाइन में, और यहाँ से इसको मैं ये, इसको बाय डिफॉल्ट वैल्यू में जीरो देता हूँ और इसको भी बाय डिफॉल्ट वैल्यू में जीरो देता हूँ, और देन राइट क्लिक एंड सेव दिस, ठीक है। सो यहाँ पे आपको, अब ये हमारे पास क्या हो गया, ये इसका एडी डायग्राम, मतलब इसका डेटाबेस जो है वो फाइनल हो गया, ठीक है। क्या उन्होंने मैं सेव किया था, लेकिन उसको मैंने रिमूव कर दिया, इसके जो टेबल्स वगैरह थे सब, नहीं नहीं मुश्किल नहीं होगा, इसको मैं एक पेज में लेकर आता हूँ ताकि आप यहाँ से स्नैपशॉट निकाल सको, ठीक है। चलो खैर, फिर जैसा भी करना है आप कर लो, मैं नॉर्मली बस एक पेज में इसलिए इसको रखता हूँ कि अब मतलब जब मैं कोडिंग करता हूँ तो मुझे पेज में सब टेबल नजर आए, ठीक है, इसलिए मैं ऐसा करता हूँ। ये देखो अभी हमारे पास ही हमारा जो ईआरडी डायग्राम है वो टाइम टेबल का ये है, ठीक है। इंशाल्लाह इन कमिंग क्लास वी आर क्रिएटिंग एप्लीकेशन फॉर दिस डेटाबेस, और इसमें जो हमारे बेसिक्स रिक्वायरमेंट है, जिस तरह ये रूम टेबल है, डे टाइम टेबल है, इसका रूम टाइप है, फिर कोर्सेज है, लैब्स है, सेमिस्टर्स है, और इसका जो ये चीज़ें, इंशाल्लाह इसको हम फाइनल कर देंगे।